बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुल्क के अक्सर इलाकों में गर्म और खुश्क मौसम का सिलसिला जारी है। ताहम जनूबी सिंध और बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश रिकॉर्ड की गई, जबकि आइंदा 24 घंटों के दौरान जनूबी सिंध, शुमाल मशरकी पंजाब और कश्मीर में चंद मकामात पर आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक कल रात से मगरबी हवाओं और मानसून हवाओं के बाइस मुल्क के अक्सर इलाकों में ज़बरदस्त बारिशें शुरू हो जाएंगी, जिसकी तफसीलात से पहले आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। पहले बात करते हैं मगरबी हवाओं के सिलसिले की। तो कल रात मगरबी हवाओं की अच्छी शिद्दत का सिलसिला जो इंतहाई ठंडी हवाएं लेकर मुल्क के बलाई इलाकों में दाखिल होगा, जहां ये मानसून की गर्म हवाओं से टकराएगा, जिसके बायस कल रात से 4 अक्टूबर के दौरान बलाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद, कश्मीर और बलाई पंजाब में अक्सर मकामात पर, जबकि जनूबी खैबर पख्तूनख्वा और वस्ती और जनूबी पंजाब में कहीं कहीं शदीद आंधी और गरज चमक के साथ बारिश, जबकि बाज़ इलाकों में शदीद बारिश और यालाबारी का इम्कान है। इस दौरान इस्लामाबाद, पिशावर, कोहाट, बन्नू, टैंक, एबटाबाद, गलियात, मरी, रावलपिंडी, चकवाल, जहलम, मंडी बहाउद्दीन, गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल, शेखुपुरा, हफ्साबाद, लाहौर, कसूर और कश्मीर के इलाकों, बिम्बर, कोटली, मीरपुर और इनके से मुल्हका इलाकों में कहीं कहीं शदीद मौसमी हालात का खदशा है। अब बात करते हैं समुद्री तूफ़ान गुलाब की। तो समुद्री तूफ़ान गुलाब कल रात तक इंडियन रियासत गुजरात के रास्ते बहिरा अरब में दाखिल हो जाएगा। कल रात से ही सिंध के जनूबी मशरकी इलाकों में ज़बरदस्त बारिशें शुरू हो जाएंगी। 29 सितंबर से 2 अक्टूबर के दौरान सिंध के तमाम मशरकी और साहिली इलाकों और बलोचिस्तान के भी तमाम साहिली इलाकों में तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों के इम्कानात हैं। इस दौरान बाज़ इलाकों जिनमें कराची, ठट्ठा, बदीन, उमरकोट, थरपारकर, मीरपुर खास, लसबेला, तुरबत, गवादर और इससे मुल्हका इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में शदीद तूफ़ानी बारिशों का इम्कान है। इस तूफ़ान के ज़ेर असर बलोचिस्तान के मशरकी और वस्ती इलाकों और सिंध के भी वस्ती और कुछ बलाई इलाकों जिनमें हैदराबाद, दादू, जैकबाबाद, सखर, लाड़काना, मूसाखील, कोहलू और डेरा बुगटी के इलाके शामिल हैं, ज़बरदस्त बारिशें हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने शहर या ज़िले का मौसम कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।